अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स ए टू जेड एसी पैक में स्वागत है आपका। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मेरे सामने जो है ब्लू स्टार का यूनिट है, स्प्लिट एसी का है, इन्वर्टर टाइप का है, 1.5 टन। ठीक है, उसका जो कंप्लेंट है जो है पूरा आइस फॉर्म हो रहा था कॉइल पे। देखा तो क्या है, पूरा कंडेंसर जो है पूरा ब्लॉक है, आप देख सकते हैं आप। ठीक है फ्रेंड्स, डस्ट है और जो है पूरा कबूतर का जो है पूरा उसका पर है पूरा। अभी अपन जो है इसको सर्विस करेंगे जेट पम्प से। ठीक है।